स्वामी जी, अब आपकी इजाजत के साथ आगे बढ़ते हैं। वक्त संजीवनी का हो गया है। आज की संजीवनी में अनार के दाने ही नहीं बल्कि छिलकों के दम का पता आपको चलेगा, और ये बता रही हैं सेन गांव की अनुसुया देशमुख। आज मैं आपको अनार के फायदे बताती हूँ। ये जो अनार है इसके छिलके हम उतार के फेंक देते हैं। ये जो छिलके हैं इनका अगर काढ़ा बना दिया जाए तो खांसी 2 दिन में ही ख़त्म हो जाती है। अनार का छिलका उबालकर उसका पानी आधा होने तक तपने दें और फिर छान के उसको सुबह शाम दोनों टाइम पी लें। आपकी खांसी 2 दिन में ही ख़त्म हो जाएगी। स्वामी जी, ये तो आम के आम गुठलियों के दाम सुना था, ये अनार के दानों के साथ छिलके भी काम कर रहे हैं। अनार के सच में ये जो छिलके हैं ये सूखी खांसी के लिए भी और पेट के इन्फेक्शन के लिए भी, इसके अनार के छिलकों की भस्म बना करके और उसको यदि पानी में डाल करके पिया जाए तो उससे पूरी बॉडी एल्कलाइन हो जाती है। अनार तो कोलाइटिस के लिए, कब्ज के लिए, अपचन के लिए, लीवर किडनी के लिए, हार्ट के लिए, ब्रेन के लिए, पूरी बॉडी को प्योरीफाइड करने के लिए, हीमोग्लोबिन बढ़ाने के लिए बहुत अच्छा होता ही है। लेकिन इसके छिलके बड़े ही गुणकारी होते हैं। एक एक जो है छिलका का भी अलग ही महत्व है। तो ये एक छिलके का बताया, ऐसे अलग अलग प्रकार के छिलकों का महत्व किसी दिन होगा तो हम पूरा बताएंगे कि चाहे पेड़ के छिलके हैं चाहे अलग अलग फलों के छिलके हैं, उनके गजब के बेनिफिट होते हैं। धन्यवाद। संजीवनी के माध्यम से जिन चीज़ों को हम फेंक दिया करते थे उनके भी गुण लोग अब जान रहे हैं। स्वामी जी, अब आपसे इजाजत लेने का वक्त है। बहुत बहुत शुक्रिया। प्रणाम स्वामी जी।